राम राम सारे भाइयों को IC555 की वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। आज देखिए हमारे पास ये जैगवार आई हुई है। देखिए जैगवार आई हुई है एफ फेस, जिसके अंदर सिस्टम में प्रॉब्लम ये है कि इसमें हम चेक करें तो इसमें आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आ रही है। अगर हम देखें तो इसमें मीडिया वगैरह कुछ भी नहीं काम कर रहा है, लेकिन टच स्क्रीन बिल्कुल परफेक्टली ओके है। तो इसका जो एम्पलीफायर होता है वो इस सीट के नीचे होता है। हमने सीट को ओपन कर लिया है और मैं आइए दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, ये इसका एम्पलीफायर है। तो इसमें कस्टमर की कंप्लेन ये थी कि इसमें साउंड नहीं आ रही थी और हमने इसे रिपेयर कर दिया है। तो फटाफट चलिए हम एम्पलीफायर फिट करते हैं और इसे चेक करते हैं कि इसमें साउंड आई या नहीं आई। चलाना एक बार, पकड़ी, ग्राउंड पे लगा, चल तो गया, चल गया। और पूरा, हाँ, बस चेक करने के लिए बुलाया और क्या। ठीक है मालिक। बंद कर, बंद करो, खोल इसको, खोल ना इसे। हाँ, सर कह रहे थे ना कि नहीं चल रहा। यार काम तो जेन्युइन करके दिया, साला चलना 100% चाहिए। ऐसी खराब थी भाई। अगर आपके पास भी कोई ऐसा म्यूजिक सिस्टम है तो आप हमसे रिपेयर करवा सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारा एड्रेस और फ़ोन नंबर दोनों मिल जाएगा आपसे। आप हमसे बात करके कोरियर के थ्रू अपना सिस्टम रिपेयर करवा सकते हैं, अगर आप दिल्ली से बाहर से हैं तो। और अगर आप दिल्ली के आसपास से हैं तो आप हमें विजिट कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको नंबर और कॉन्टैक्ट दोनों डिटेल मिल जाएगी।